हल्क कभी ट्रेन क्रैश होते हुए बचाता और लोगों की जान बचाता, लेकिन एक रात शहर के डेटा सेंटर पर हमला होता है। एक साइबर साइंटिस्ट डॉक्टर फ्रॉस्ट बाइट लैब में जाकर एआई को हैक करके बर्फीले नैनो रोबोट्स छोड़ देता है। वो हल्क के डीएनए को स्कैन करके एक डिजिटल क्लोन बनाता है, जिसका शरीर बर्फ, ग्लास और नीली रोशनी से बना है। जहाँ वो चलता है वहाँ सड़कें जम जाती, इमारतें बर्फ बनकर टूट जाती। लोग चिल्लाते हुए भाग रहे होते हैं, कहते हैं हल्क पागल हो गया। जब असली हल्क बचाने आता है, लोग उस पर पत्थर फेंकते हैं। हल्क टूट जाता है। वो शहर के पावर ग्रिड में जाता है और एक सोलर प्लाज्मा आर्मर बनाता है। जैसे ही वो आर्मर पहनता है, पूरा पीला हो जाता है। हल्क उसके सामने जाकर दोनों फाइट करते हैं और फ्रॉस्ट हल्क पिघल जाता है।